हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका एंड के एजुकेशन के इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम आपको इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो आरओ और एआरओ का एग्ज़ाम होने वाला है उसके बारे में हम बताने वाले हैं। जैसे आप सबको पता है, ये एग्ज़ाम अभी 10 दिसंबर से स्टार्ट होने वाला है और इसके एग्ज़ाम सिटीज़ रिलीज़ हो गए हैं। किस स्टूडेंट का एग्ज़ाम किस सिटी में पड़ा है। अभी तक फाइनल एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ है, लेकिन डेट और सिटीज़ पता चली गई हैं। अब जबकि एक हफ्ते से भी कम बचा हुआ है एग्ज़ाम स्टार्ट होने में, तो हम आपको कुछ लास्ट मिनट स्ट्रेटजी बताने वाले हैं, लास्ट मिनट टिप्स देने वाले हैं, कैसे अपने आप को प्रिपेयर करना है एग्जाम के लिए और कैसे मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करने हैं। तो दोस्तों आइए डिस्कस करते हैं। ये लास्ट मिनट स्ट्रेटजी बनाया है हमने, आपको हम प्रेजेंट कर रहे हैं एंड के एजुकेशन की तरफ से। सबसे पहले बात आपको एग्जाम के बारे में बता दें। एग्जाम के बारे में आपको पता है, 2 पार्ट में एग्जाम होने वाला है, पार्ट 1 और पार्ट 2 एक ही शिफ्ट में। और इसमें आपको पता है पहला पार्ट जो है वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है जो ऑब्जेक्टिव टाइप है, और दूसरा पार्ट आपका एग्जाम का टाइपिंग है। पहले पार्ट में आपको पता है 200 क्वेश्चन है, 200 क्वेश्चन और 200 मार्क्स के 3 आवर्स का टाइम है, और कोई इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है। क्या है, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। दूसरा क्या है कि जो टाइपिंग होगा वो 500 वर्ड्स का है। टाइम आपको 20 मिनट्स दिए हुए हैं, और आपकी स्पीड इसमें जो होनी चाहिए वो 25 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए। ठीक है, तो और इन दोनों एग्जाम के बीच में 15 मिनट्स का गैप है। ये सारी चीजें एक ही शिफ्ट में हो जाएंगी। तो ऐसा नहीं है कि आपको एग्जाम देने के बाद आपको ब्रेक मिलेगा या ऐसा कुछ भी नहीं है। आप एक बार अंदर जाओगे, जिस सिस्टम पे जाओगे वहां आपका एग्जाम होगा, पहले ऑब्जेक्टिव, और फिर उसके बाद से आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट 15 मिनट्स के गैप के बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। सो आई होप ये अभी आप लोगों ने बहुत सारी चीजें प्रिपेयर कर ली होंगी, और हम बिल्कुल एंड की तरफ है। तो अभी हमारा काम जो बचा है वो खाली रिवीजन करने का है, रिवाइज करना है और अपने आप को प्रिपेयर करना है। ठीक है, आपको ये पता है पार्ट 1 का जो एग्जाम है उसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो आप लोग सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आइएगा, छोड़िएगा मत। आपको मैं ये भी चीज बता दूं कि 130-140 मार्क्स के जो क्वेश्चन होते हैं वो इजी होते हैं, वो रिलेटिवली इजी होते हैं। जो 50 क्वेश्चंस ऐसे होंगे पूरे पेपर में आपको मैसे मिलेंगे जो रिलेटिवली थोड़े से मुश्किल होंगे। आपको फोकस उन्हीं पे करना है, उन पे आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं। ठीक है, तो ये आपको पता है। पार्ट 2 जो टाइपिंग है आपको पता है, 1 एरर का मतलब है 0.1 मार्क्स आपके डिडक्ट हो जाएंगे। यानी अगर आप 10 एरर करते हैं तो आपके 1 मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। एरर का मतलब है कि आप कोई भी वर्ड स्किप करते हो, उसकी स्पेलिंग गलत करते हो, उसमें कुछ एक्स्ट्रा ऐड कर देते हो, या उसकी स्पेलिंग उसको कम लिखते हो, वर्ड पूरा नहीं लिखते हो, एक वर्ड वो आपकी 1 पूरी एरर मानी जाएगी। ठीक है, तो दोस्तों आपको और इसमें क्या करना है, आपको मिनिमम मार्क्स आपको 25 लाने हैं। 25 मिनिमम मार्क्स लेके आने हैं। यहाँ आप ट्राई करिएगा कि मैक्सिमम मार्क्स स्कोर कर सकें, ताकि आपको जो इधर अगर किसी का पार्ट 1 में कम मार्क आता है तो उसको तो जैसा मैंने बताया आपको मिनिमम 25 मार्क्स लेके आने हैं पार्ट 2 में। पार्ट 2 के पार्ट में तभी आप क्वालिफाई हो पाएंगे नेक्स्ट स्टेज के लिए। जैसे आपको पता है एग्जाम होने के बाद पहले पार्ट 2 आपका चेक होगा, और उसमें जो स्टूडेंट्स 25 मार्क्स मिनिमम लेके आ रहे हैं उन्हीं की कॉपी आगे पार्ट 1 की चेक होगी। तो दोस्तों इसमें आपको कोई ढिलाई नहीं करनी है, नंबर अच्छे लेके आने हैं। ये आपका स्कोरिंग भी है, आपकी टाइपिंग स्पीड जितनी ज्यादा अच्छी होगी उतना ही ज्यादा आप मार्क्स लेके आएंगे। ठीक है, तो ये रहा तो ब्रीफ इंट्रोडक्शन इन सब एग्जाम्स के बारे में, जो आपको पहले से ऑब्वियसली पता है, आप तैयारी कर रहे हो। तो अब आते हैं नेक्स्ट हमें क्या करना है, कैसे हमें क्या करना है लास्ट के इन कुछ दिनों में। पार्ट 1 के एग्जाम की सिटी रिलीज हो गई, जैसे मैंने आपको बताया। अभी एडमिट कार्ड भी थोड़े दिन में आ जाएगा, जिससे आप अपना एग्जैक्ट टाइम और सेंटर पता कर सकते हैं। अभी आपको क्या है, सिटी और डेट पता है कि किस सिटी में आपका एग्जाम है और किस डेट को है। अभी मैंने देखा है कुछ लड़कों ने मुझे बताया जो एग्जाम दे रहे हैं इस बार, उनके दोनों एग्जाम्स अलग अलग सिटीज में पड़े हैं। किसी का एग्जाम जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मेरठ में पड़ा है, तो किसी का दूसरा एग्जाम गौतम बुद्ध नगर या नोएडा ऐसे पड़ा है। तो दोस्तों इस तरह से आपको ही पता चल गया होगा आपके दोनों एग्जाम किस किस डेट को है, बीच में कितना गैप है। उसके अकॉर्डिंग आप अपना ट्रेवल प्लान करिए, ट्रेन के टिकट्स वगैरह जो भी है आप करा लीजिए, जैसे आपको प्लान करना है कर लीजिए। लास्ट के कुछ दिनों में हमें क्या करना है, अभी किस चीज पे फोकस करना है रिवीजन में। देखो सबसे पता है आपको, सबसे ज्यादा जो वेटेज है वो इंग्लिश का है। 50 मार्क्स का आता है इंग्लिश। तो इंग्लिश का आपको वर्ड्स मीनिंग जो अभी आपने याद किया रिवाइज करना है, इडियम एंड फ्रेजेस, उस पर आपको ज्यादा फोकस करना है, अभी उसको रिवाइज करना है। साथ में करंट अफेयर्स जनरली लास्ट के 6 मंथ के और या 8 मंथ के आपको तो याद होने ही चाहिए। ठीक है, अगर आप और ज्यादा कर सकते हैं तो और भी बेटर है। इसके साथ में एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं, इंडियन नेशनल मूवमेंट। दोस्तों होता क्या है, जनरली हम इंडियन नेशनल मूवमेंट को इंडियन हिस्ट्री समझ लेते हैं और इंडियन हिस्ट्री प्रिपेयर करते हैं। इस बार अगर आप देखोगे सिलेबस में आपने देख ही लिया होगा, दोनों पार्ट है, इंडियन हिस्ट्री भी है और अलग से इंडियन नेशनल मूवमेंट है। यानी 1857 के बाद का जो टाइम है, या अगर आप कह लें कि 1857 के बाद जो समाज सुधार हुए थे और उसके बाद से जो कांग्रेस की स्थापना हुई थी और उसके बाद से लेकर आजादी तक के समय के काफी अच्छे क्वेश्चन आने वाले हैं और काफी डिटेल के क्वेश्चन आने वाले हैं। ऐसा नहीं कि बिल्कुल इजी क्वेश्चन आएगा, उससे
थोड़े से अच्छे क्वेश्चन आने वाले हैं, तो आप उसको प्लीज एक बार अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। स्पेशली इंडियन नेशनल मूवमेंट, जो कई सारी ऑर्गेनाइजेशन है, कांग्रेस के पहले उनकी स्थापना किसने की थी, कब की थी, उसके बाद से जो समाज सुधार हुए या पहले जो समाज सुधार हुए उसमें किनका क्या रोल था, किनका, ये सब चीजें आपको रिवाइज कर लेनी है। सब दूसरी चीज है, सबसे बड़ी जो एग्जाम के लिए चीज है, अभी तक जो आपने पढ़ा हुआ है उसी को रिवाइज करिए। अब कोई नई चीज मत सीखिए, आप उसमें कंफ्यूज हो जाएंगे लास्ट में एग्जाम में जाके, वो करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। जो आपने अभी ऑलरेडी पढ़ रखा है जस्ट उसी को रिवाइज कीजिए। फोकस अपना बनाए रखिए। लास्ट के 4-5 दिन बचे हुए हैं, किसी तरह का भी आपको डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए। बहुत सारे आपको ट्रेवल प्लान करना होगा या जाना होगा, जैसे भी करना है, किसी तरह का डिस्ट्रैक्शन नहीं आना चाहिए। फोकस रहिए। 3-4 मॉक टेस्ट अभी 4-5 दिन में दे दीजिए। अगर आपने ऑलरेडी दे रखा होगा, नहीं दिया तो दे रखिए, दे दीजिए। इससे क्या होगा कि आपको पता चलेगा कि आप बाकी स्टूडेंट्स के कंपैरिजन में कहां स्टैंड करते हैं। आपका इसके लिए मॉक टेस्ट खरीदने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे अभी आप जाएंगे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, बहुत सारे फ्री मॉक टेस्ट होता है। फ्री मॉक सब पे एटलीस्ट एक तो होता है। ये तो 3-4 प्लेटफॉर्म पे जाके एक टेस्ट दे दीजिए। इससे आपको अपनी एक्चुअल स्टैंडिंग पता चलेगी, आप अभी कहां स्टैंड कर रहे हैं। जो फ्री है वही दीजिएगा, खरीदिएगा मत, क्योंकि जो बहुत सारे लोग जो फ्री देते हैं, खरीदने वाले लोग कम होते हैं, जो फ्री देने वाले लोगों की संख्या ज्यादा होती है, तो ज्यादा लोगों के बीच में आपको एक्चुअली अपनी स्टैंडिंग पता चलेगी। ठीक है। और अभी न्यूज में आप देख रहे होंगे कोरोना का एक नया वेरिएंट आया है, तो उसके भी लेकिन न्यूज है, तो उसके भी आपको सुरक्षित रहना है। सेफ रहिए, मास्क और सैनिटाइजर का यूज करिए, हाइड्रेटेड रहिए, पानी पीते रहिए, ताकि एग्जाम में आपका 3 घंटे एग्जाम है, आप किसी तरह आपको परेशानी नहीं हो। अब आते हैं, ये एग्जाम हो गया, उसके बाद से आपको 15 मिनट का ब्रेक मिलेगा। उसके बाद से पार्ट 2 होगा। पार्ट 2 टाइपिंग 25 वर्ड्स पर मिनट है। आपको पता है 500 वर्ड्स का एक पैसेज होगा, जिसको आपको 20 मिनट्स में रिप्रोड्यूस करना है एज इट इज। वो स्क्रीन पे आपको दिखाएगा, आप उसको देखे एज इट इज टाइप करना है। लेकिन इसमें दिया तो वर्ड जो आपको स्पीड चाहिए वो 25 वर्ड्स पर मिनट है, बट मेरा ये सुझाव रहेगा कि अभी आप प्रैक्टिस करके इसको अपना 30-35 तक रखिएगा, मिनिमम मेंटेन करिएगा। अभी टाइम है, 5-7 दिन में आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ जाती है अगर आप रेगुलर प्रैक्टिस करते हो, वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मैं ऐसा 30-35 वर्ड्स इसलिए कह रहा हूं 25 के बदले, क्योंकि जो टाइपिंग मैटर होगा, हो सकता है वो कोई जुडिशियल ऑर्डर हो, और उसमें बहुत सारे आपको ऐसे वर्ड्स मिलेंगे जो बड़े होते हैं, बड़े वर्ड्स होते हैं, या फिर उनको आप बहुत ज्यादा अपने रेगुलर लाइफ में यूज नहीं करते हैं। कुछ वर्ड्स के मैंने एग्जांपल दिए हैं, जैसे पेटिशनर हो गया, कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, डिफेंडेंट हो गया, फंडामेंटल हो गया, ज्यूरिडिक्शन हो गया। ये सारे क्या बड़े बड़े वर्ड्स हैं, और इनको हम अपनी डेली लाइफ में यूज नहीं करते हैं, तो इनको टाइप करने में थोड़ा ज्यादा समय लगेगा। तो अगर आपकी नॉर्मल स्पीड आप ऐसे 32 या 35 वर्ड्स तक पर मिनट करते हैं, तो आप वहां इजिली कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दूसरी चीज क्या होता है कि एग्जाम का एक प्रेशर होता है, 3 घंटे का आपने एग्जाम ऑलरेडी दे रखा है, ठीक है। उसमें आपने बहुत ज्यादा काफी उसमें आपने अपना माइंड यूज किया है, उसमें काफी आपकी एनर्जी उसमें लगी है, तो उसके बाद से अपने आप को एनर्जेटिक रखना है, फ्रेश रखना है, अच्छे से देना है, ताकि आप वो एग्जाम अच्छे से कर पाए और अपने पूरे टाइम में आप उसको कंप्लीट कर पाए, ठीक है, टाइम से पहले कंप्लीट कर पाए चाहे तो, ठीक है। ठीक है। दूसरी चीज है कि नर्वस नहीं होना है। मैंने एक चीज देखा है, कुछ स्टूडेंट्स मेरे बता रहे थे, जो अगर बिल्कुल आराम से जब वो टाइप करते हैं तो इजीली वर्ड लिमिट अचीव कर लेते हैं, बट वो जो थोड़ा सा नर्वस हो जाते हैं या जल्दी करने की कोशिश करते हैं या कोई भी अनड्यू प्रेशर ले लेते हैं, तो उसके बाद से उनकी वर्ड स्पीड कम हो जाती है। तो दोस्तों आपको ये नहीं करना है, बिल्कुल रिलैक्स रहना है। आपको पता है 500 वर्ड्स 20 मिनट्स आप इजिली कर लोगे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो इजिली कर लेते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस जस्ट आपको वहां नर्वस नहीं होना है, ठीक है दोस्तों। बाकी यही है, आपको वहां प्रिकॉशन रखना है, अच्छे से एग्जाम की तैयारी करनी है, अच्छे से एग्जाम देना है। और अगर कोई हेल्प चाहिए, इसमें किसी तरह का कोई चाहिए, तो आप हमें बताइए, हम आपकी जरूर हेल्प करेंगे। और अगर आपको कोई और भी किसी तरह का मदद चाहिए, कुछ बताइए तो हमें बताइए। इसके अलावा जब एग्जाम होगा हम ट्राई करेंगे जो हमारे बच्चे एग्जाम दे के आ रहे हैं उनसे हम उनसे क्वेश्चन लेके आपके पास पहुंचाने के लिए, कैसा पेपर आ रहा है, कैसा एग्जाम का मॉडल है, किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, टाइपिंग में कैसा पैराग्राफ आ रहा है, कैसा पैसेज आ रहा है, ये सब हम 10 से जब एग्जाम स्टार्ट है, 10 या 11 से जब हम आपको बताना स्टार्ट कर देंगे, आपके पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंचने लगेगी। हो सकता है हम 1-2 एग्जाम सेंटर पर जाके और वहां पर पता भी करेंगे, लोगों से बात करने की भी कोशिश करेंगे कि कैसा उनका एग्जाम हो रहा है, ठीक है। तो हमारे चैनल पर बने रहिए, हमारे चैनल को लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों का शेयर करिए। जो भी लोग इस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको बताइए हमारे बारे में, ताकि उनको सारी इंफॉर्मेशन मिलती रहे, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी हम आएंगे अपनी एक नई वीडियो के साथ, जिसमें आपको एग्जाम जो लोग दे रहे हैं, दे के आ रहे हैं, या वो कैसा उनका हाजिर है, ये सब बताने के लिए, ठीक है दोस्तों। थैंक यू, ऑल द बेस्ट, अच्छे से प्रिपरेशन करिए और जाके अच्छे से एग्जाम दीजिए। थैंक यू।